ओहो ये क्या, बुलेट ट्रेन। बुलेट ट्रेन तुम किसके ऊपर बैठे हुए? ओहो ये क्या, ये तो दो दो रैबिट है, एक व्हाइट कलर का एक पिंक कलर का। ओ नो बुलेट ट्रेन, तुमको तो यहाँ पटरियों पर होना चाहिए। तुम अपने पटरियों पर रहो और तुमको ऑन कर देते हो। वाह, ओहो ओहो बहुत बढ़िया, तुम तो बहुत तेज स्पीड में जा रहे हो। वाह, बहुत रुको भाई, रुको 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 रुको, नहीं तुम्हारा एक्सीडेंट हो जाएगा। रुक जाओ रुक जाओ, बहुत बढ़िया। ओहो ये क्या, दो दो रैबिट। चलो सबसे पहले व्हाइट कलर को सीधा करेंगे। ओहो, और इसके बाद इसको भी सीधा करेंगे। बहुत बढ़िया, तुम दोनों जाओ यहाँ से, भाग के चले जाओ। ओहो ये क्या, ओ नो ये क्या, यहाँ तो एक्सीडेंट हो गया। ये तो जंगली जानवर को लेकर जा रहे थे। चलो इनको सीधा करते हैं। ओ वाह, बहुत बढ़िया, और इन सबको लोडिंग करा दो। जाओ व्हीकल्स तुम लेकर चले जाओ, जाओ जाओ। ओहो बहुत बढ़िया। ओ ये क्या, बुलेट ट्रेन। बुलेट ट्रेन तुम मेरे रैबिट के ऊपर मत जाना, तुम अपने पटरियों पर रहना और यहीं चलना। ओहो यहाँ तो हेलीकॉप्टर भी आया हुआ है। ओ ये क्या, क्रेन भी आए हुए हैं। ओहो ये क्या, इतने सारे लोग आए हुए हैं। ये लोग यहाँ क्या कर रहे हैं? ओहो ये लोग तो डांस देखने के लिए आए हुए हैं। ये कौन है? ये तो स्पाइडरमैन का बड़ा वाला भाई है, डांस करने वाला। अभी इसको डांस कराएंगे। ओह ये क्या, एलिफेंट भी आया हुआ है। ओहो वाह, ये देखो एलिफेंट तो डांस देखने के लिए आया हुआ है। और कौन आए हुए? ओ ये देखो, बुलेट बाइक पर बैठकर हल्क आए हुए हैं। ओ स्कूटी पर बैठकर सुपरमैन आए हुए हैं। ओहो ये क्या, ओहो इतने सारे लोग आए हुए हैं। ओह वाह, ओ दो छोटे छोटे बेबी आए हुए हैं डांस देखने के लिए। आओ इसका डांस कराते हैं, चलो इसको लेकर चलेंगे। ऑन करो ऑन करो। ओहो ये क्या, ये तो बहुत बढ़िया डांस कर लेता है। वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, तुम तो बहुत बढ़िया डांस कर लेते हो। ओहो ये क्या, रुको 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 रुको, और ओहो ये तो बहुत बढ़िया डांस कर लेता है, बहुत मजा आया देखने में। ओहो ये लोग तो डांस देख रहे थे। ओहो यहाँ तो हेलीकॉप्टर भी है, चलो इसको उड़ा के लेकर चलेंगे। ओहो बहुत बढ़िया हेलीकॉप्टर। रुको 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 रुको, ये क्या, ओहो ये तो डांस करने वाला मेढक है। चलो पहले इसका डांस कराएंगे, डांस करो भाई। ओहो ये तो बहुत बढ़िया डांस कर लेता है, इसका डांस देखने में मुझे बड़ा मजा आता है। ओह वाह, ओ नो रुको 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 रुको। ओहो ये क्या, चलो इसको थोड़ा पीछे करेंगे और अपने ट्रेन को जाने देंगे। ओहो ये क्या, कितनी बढ़िया ट्रेन है। ट्रेन तुम आते रहो। ओहो ये क्या, ओ बंदर मामा के नीचे से ट्रेन आ रही है। ओ नो रुको रुको रुको। ओहो ये क्या, ये तो विश्राम करने के लिए यहाँ आए हुए हैं। ओहो यहाँ ना सो बंदर मामा, तुम चोट खा जाओगे। ये तो ट्रेन की पटरियां हैं और तुम इसके ऊपर बैठे हुए हो। चलो ट्रेन को फिर से जाने देंगे। और देखो अभी इसी वाले रास्ते से मेरी ट्रेन आने वाली है। ट्रेन तुम कहाँ हो? ट्रेन तुम आ जाओ। ओहो वाह, देखने में बड़ा मजा आ रहा है देखने में। ओह वाह बहुत बढ़िया, ट्रेन तुम रुको। ओहो ये क्या, ओ नो दो दो एलिफेंट को क्या हो गया? ओ नो ये देखो, क्रेन ने ऊपर कर रखा है। ओ नो क्रेन तुम बहुत गंदे हो, तुम पीछे जाओ पीछे जाओ। ओह वाह, चलो अपने एलिफेंट को सीधा कर देंगे। ओहो ये देखो कितनी बढ़िया एलिफेंट है, ब्लैक कलर की, और ये वाली ब्लू कलर की एलिफेंट है। ओह छोटा वाला हाथी आया हुआ है। ओहो इसके पास तो कितना बढ़िया मिल्क है। ओ छोटे वाले हाथी तुम बहुत बढ़िया हो। ओहो ये क्या, ओ नो ये तो क्रोकोडाइल है। ओ नो क्रोकोडाइल ने जल परी को ऊपर कर रखा है। ओ नो क्रोकोडाइल तुम बहुत गंदे हो, अभी तुम्हारी पिटाई करवाएंगे। ओहो ये क्या, एलिफेंट। आओ ब्लैक वाले एलिफेंट को लेकर चलेंगे। और एलिफेंट तुम इनकी पिटाई करो, मारो उसको मारो। वाह इसको गिरा दो। बहुत, ओहो ये तो मिट्टी में गिर गया। ओहो थैंक यू एलिफेंट। ओहो दोनों एलिफेंट, थैंक यू दोनों एलिफेंट को, तुम दोनों बहुत बढ़िया हो। ओहो ये क्या, ये तो मिट्टी में गिर गया। और इसको लोडिंग कराएंगे। ओहो ये क्या, ओहो बाइक आई हुई है, सुपर बाइक। ये ट्रॉली लेकर जाओ, सुपर बाइक तुम इसको लेकर चले जाओ। ओह वाह बहुत बढ़िया, चलो इन सबको सीधा कर देंगे। ओहो ये तो जलपरी है। ओ दो दो जलपरी, तीन जलपरी। ओह बहुत बढ़िया, जाओ जलपरी तुम यहाँ से बड़ी वाली जलपरी के पास में चले जाओ। ओहो स्पाइडरमैन, स्पाइडरमैन तुम किसको गोली मार रहे हो? ओह नो ये क्या, तुम बहुत गलत कर रहे हो। ओहो ये देखो, ये तो मेरे दोनों छोटे छोटे बेबी की बाइकल्स है। ओह नो स्पाइडरमैन तुम पीछे जाओ पीछे जाओ पीछे जाओ। ओह वाह बहुत बढ़िया। ओहो जेसीबी, जेसीबी तुम ये क्या कर रही हो? इसको तुरंत नीचे करो, जेसीबी तुरंत नीचे कर दो, नीचे करो। ओह वाह बहुत बढ़िया, थैंक यू जेसीबी नीचे करने के लिए, तुम बहुत बढ़िया जेसीबी हो। ओहो देखो ये वाली व्हीकल्स इस वाले बेबी के लिए है, और ये छोटी वाली गाड़ी दूसरे वाले बेबी के लिए है। ओहो ये क्या, इनके पास तो कितना बढ़िया घर है। ओहो ये क्या, जेसीबी, जेसीबी तुमको तो मिट्टी की खुदाई करना चाहिए, तुम मिट्टी की खुदाई करो। ओह वाह तुम तो बहुत बढ़िया मिट्टी की खुदाई कर लेते हो, बड़ा मजा आता है। ओह वाह
वेरी नाइस। ओहो ये कौन सा जानवर है? ओ नो ये क्या? ओहो ये तो क्यूट टाइगर है। ओहो क्यूट टाइगर तुम यहाँ क्या कर रही थी? ओहो ये देखो मेरे जल परी की तुम रक्षा करो। ये देखो मेरे पास तीन जल परी है और तुम मेरे जल परी की रक्षा करना। तुम बहुत बढ़िया हो। आओ तुमको यहाँ से चला के देखेंगे। ओहो ओहो ये क्या? ये तो कितना बढ़िया लग रहा है। ओहो वाह, जाओ जाओ जाओ। ओहो ये तो बड़ा मजा आ रहा है देखने में इसको। वाह वेरी नाइस, बड़ा मजा आ रहा है। ऐसे वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक कर दिया करो। मिलते हैं किसी दूसरे नेक्स्ट वीडियो में। बाय।